चिकन करी है अंकल। ये बघारा राइस है। नहीं नहीं और अपने घर दाल है, टमाटर की सब्जी है। दाल राइस है अपने कन 60 रुपये, चिकन राइस 80 रुपीज़ है। अनलिमिटेड है अपने कन, कभी भी आ गया अलहमदिल्ला पेट भर के खा सकते हो। 2 आदमी 1 आदमी मस्त खा सकते हो। मेरी टाइमिंग सुबह 10 बजे, मॉर्निंग 10 ओ क्लॉक, मॉर्निंग 10 ओ क्लॉक से PM 5 बजे तक लगे 5 ओ क्लॉक। नामपल्ली पब्लिक गार्डन थोड़ा नीचे डॉन में। चिकन राइस खा रहा हूँ, अच्छा है।